दोस्तों यहाँ से हमारा फील्ड एरिया चालू हो गया है और इस बार जो है, वैसे तो मैं पढ़ाई करता हूँ, मैंने बीटीसी कर लिया है, यूपी का मैं छात्र हूँ। पेपर होने वाला था, कैंसिल हो गया, तो हम कहे चलो गांव ही हो लेते हैं, थोड़ा मौज करेंगे। और प्रधानी भी है, इस बार हमारे दादा प्रधानी लड़ रहे हैं, तो प्रधानी में भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाएगी। और यहाँ मेरे पापा आ रहे हैं वो, और आज हम लोग ट्रैक्टर चलाते हुए अपने एक्सपीरियंस को शेयर करेंगे। वो लोग आ चुके हैं जिनकी थ्रेशिंग हमें करना है और बहुत ही मज़ा आने वाला है। दोस्तों आप बने रहिएगा हमारे साथ, अंत तक वीडियो ज़रूर देखिएगा और वीडियो को शेयर करिए अगर अच्छा लगता है आपको, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसे ही मौज की वीडियो हम लोग लाते रहेंगे। तो देखिए और बहुत ही आनंद आ रहा है मुझे, तो मैं बता नहीं सकता कि कितना आनंद आता है। मैं वैसे 1.5 साल से चला रहा हूँ। गाँव में मैं आ जाता हूँ जब भी थ्रेशिंग होता है और जुताई होती है, तो मैं ज़रूर आ जाता हूँ। और आप देखते रहिए वीडियो। अभी हम पहुंच जाते हैं, थ्रेशर लगा के फिर आगे की वीडियो आपको